जंगल के किनारे एक बड़ा सा सांप पड़ा था। गर्भवती और जख्मी, उसके शरीर पर खून के निशान थे और वो दर्द से तड़प रहा था। पास की डाल पर बैठा तोता ये सब देख रहा था। तभी रास्ते से एक औरत गुजरी। उसने ये नज़ारा देखा और तुरंत एक ऑटो रुकवाया। वो बिना डरे घायल सांप को ऑटो में बैठाकर डॉक्टर के पास ले गई। डॉक्टर ने सांप का इलाज शुरू किया। इलाज के दौरान सांप ने अंडे दिए और कुछ ही देर में उन अंडों से छोटे छोटे बच्चे निकल आए। तोता खिड़की से ये सब देख रहा था और सबको लगा कि इंसानियत हर जीव के लिए होती है। और अगर आपको इस औरत की हिम्मत अच्छी लगी तो इस औरत के लिए एक लाइक ज़रूर करिए और इस तोते के लिए कमेंट में एक प्यारा सा हार्ट दे दीजिए।